हर इल्तहा है। शान शान लाए ला या अल्लाह तेरी शान शान लाए ला।
تجسس تو ہی آرزو خیالو تجسس تو ہی آرزو آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو تھا بھی تو ہے بھی تو ہوگا بھی تو ہی تو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو عرش تک مصطفیٰ معراج پر عرش تک مصطفیٰ پہنچے معراج پر عرش تک مصطفیٰ معراج پر عرش تک مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا سلام آیا پیام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین و حضرات آپ سب کو ہم سب کی طرف سے جمعہ مبارک آج کے بابرکت دن کا آغاز ہم نے کیا فیض میاں داد خان قوال اور ان کے ساتھ جو ان کی قوال پارٹی ہے ان کے کریڈٹ کو بہت سی چیزیں جاتی ہیں لیکن آج ہمارے لیے بہت بڑا آنر ہے کہ ٹی وی کا انہوں نے اپنا پہلا ڈیبیو ہمارے ساتھ کیا ہے اے پلس پہ ان کے جو بھائی شیر میاں داد صاحب ہیں مطلب استاد شیر میاں داد خان آپ کے بھائی جو اب اس دنیا میں نہیں رہے لیکن واٹ اے مین ہی واز استاد بدر میاں داد آپ اسی خاندان سے بلانگ کرتے ہیں اور ماشاء اللہ چھ بھائی ہیں ماشاءاللہ سے اور سارے ہی ان دیر اون رائٹ بہت ہی ٹیلنٹڈ ماشاءاللہ ہمارے لیے بڑا آنر ہے کہ آج ہمارے بھائی نے اور ان کے ساتھ جوڑنے میں جوائن کیا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام اور جزاک اللہ بسم اللہ اچھا ویورز آج عبادت کی رات بھی ہے تو اس سے ریلیٹڈ بھی بات کریں گے جمعے کا بابرکت دن ہے آج کے دن کہا جاتا ہے ویسے تو کسی بھی وقت قبولیت کا لمحہ ہو سکتا ہے لیکن جمعے کے روز کہا جاتا ہے کہ ایک ایسا لمحہ ضرور گزرتا ہے جب دل سے مانگی ہوئی دعا جو ہے وہ قبول ہو جاتی ہے سو یہ تو ہم جانتے ہی ہیں کہ دعاؤں سے قسمتیں بدل جاتی ہیں بلائیں ٹل جاتی ہیں نہ جانے کیا کیا ہو جاتا ہے وہ بھی ہو جاتا ہے جو ہمارے وہم و گمان سے بہت ہی دور چیز ہوتی ہے سو رب تعالیٰ کا ہر لمحے شکر ادا کرنا ہے یہ سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دعاؤں کا اور عبادت کا سلسلہ جاری رکھنا ہے ہم نے آج گفتگو کے لیے اور آف کورس آج کے دن کی مناسبت سے ہم کیا بنا سکتے ہیں کیا کر سکتے ہیں ڈاکٹر معصومہ زہرا ہمارے ساتھ ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام جمعہ مبارک جمعہ مبارک اور آپ کے ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے بہت ہی پیارے بھائی جو بہت ہی چارمنگ لگ رہے ہیں آج شلوار قمیض کے اندر ڈاکٹر فیصل السلام علیکم وعلیکم السلام فیصل بھائی میں نے کہا کہ ہم لوگ اتنی چیزیں آن ایئر کرتے ہیں آپ لوگ سکھاتے ہیں گائیڈ کرتے ہیں لیکن جب میلاد یا اس قسم کا اہتمام ہوتا ہے تو پھر اپنوں کو ہی انسان انوائٹ کرتا ہے بالکل یہ بہت اچھا ہمیں لگا کہ اس طرح سے ہم سب مل بیٹھیں گے کوئی بات چیت کریں گے کوئی اس حوالے سے اپنے ایکسپیرینس شیئر کریں گے تو انشاءاللہ ضرور بہت مزہ آئے گا انشاءاللہ بالکل انشاءاللہ اور آف کورس ہمارے ساتھ قاری محمد امین نقشبندی ہیں رناؤن نعت خواں ہیں
और बहुत प्यारे भाई हैं, हम इनको जब बुलाते हैं ज़रूर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम भैया। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, कलाम की तरफ आपसे कलाम सुनने से पहले ये ज़रूर जानना चाहूँगी कि आज इबादत की रात है, मासूमा जी क्या कहेंगे आप? देखिए, इबादत की रात वक्त कोई ऐसा तो हम जब चाहें उससे रब्ता कर सकते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली कुछ रातों का ज़िक्र अहदीस के अंदर ऐसा आया है जिसमें से एक ये नाइमा शाबान यानी 15 शाबान की रात को भी ऐसी रात बोला गया है कि जिसमें इबादत किया जाए। और इसमें काफ़ी सारी अहदीस हैं, एक लंबी लिस्ट ऑफ अहदीस है जिसके अंदर कहीं पे आता है कि आपकी ये फॉरगिवनेस की रात है, माफ़ी की रात है, और इबादत एक अरसे से मुस्लिम उम्मत करती आई है। और कोई भी दिन, मेरे ख़्याल से कोई भी रात, अगर आप जो है रात को उठ के फजर से पहले आप करते हो दुआ, तो वो वैसे ही पूरी होती है। और फिर कुजा के ऐसी जगह के जहाँ पे पूरी उम्मत ही एक जमा हो के दुआएं कर रही है, तो वो तो रहीम है, वो रहमान है, वो दुआएं सुनने वाला है और हमारी बेशक सुनेगा। आज के दिन स्पेसिफिकली फॉरगिवनेस का कहते हैं ना, एक दूसरे को माफ़ कर दें, तो मुझे ये बात बड़े मज़े की लगती है। आपको पता है, अगर हम होलिस्टिक साइंस की बात करें ना, तो ट्रीटमेंट का पहला तरीका है लेट इट गो, जाने दो। और माफ़ करना भी यही है कि जाने दो। तो कोई भी दुआ करने से पहले उसकी कबूलियत की निशानी ये है कि आपका दिल लोगों के लिए साफ़ हो जाए। तो कोशिश करें कि आज की रात दुआ करने से पहले एक दूसरे को माफ़ करें और दिल से माफ़ करें। और किसी ने दिल दुखाया है तो उसको रब पे छोड़ दें। हम कौन होते हैं कुछ करने वाले, कुछ कहने वाले, कुछ बददुआ देने वाले? जब हमारी चुप आ जाती है ना, तो फिर आप उसको दुआ के अंदर इन्हांस कर लेते हैं। अल्लाह भी सौ सुख। हाँ, ऐसा ही है। तो मैं कहूँगी कि आज की रात अगर आप दुआ कर रहे हैं तो उससे पहले अपने दिल को साफ कर लें। क्या खूबसूरत बात की आपने फैसल भाई, क्या कहें? जी बिल्कुल, सबसे अहम चीज़ तो यही है कि दिल को साफ करें, और उसके बाद फिर अल्लाह ताला की आसानियाँ जो शुरू होती हैं वो फिर लामहदूद। अच्छा, इसमें मैंने डॉक्टर साहिबा भी जानती हैं कुछ चीज़ों को, कि जो चीज़ें हमने एक्सपीरियंस की लाइफ में, अब जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो फिर पता चलता है कि वो वक्त लगता था कितना कठिन है, गुजरेगा या नहीं गुजरेगा। हाँ जी बिल्कुल, और अल्लाह ताला ने उसके साथ क्या आसानियाँ रखी, जब हम देखते हैं तो फिर पता चलता है अच्छा, वो मुश्किल तो छोटी सी थी जो हमें बहुत बड़ी लग रही थी, वो आसानी बहुत ज़बरदस्त थी जिससे अल्लाह ताला ने प्यार से गुजार दिया। तो अगर हमने अल्लाह ताला से एक लम्हे में भी खलूस से कोई चीज़ मांग ली, तो मैंने रद्द होते नहीं देखे। हालांकि हम तो बहुत ही गुनाहगार और दुनियादार लोग हैं, जब हमारी बात रद्द नहीं होती तो फिर नेक लोगों की बात तो रद्द होने का कोई सवाल ही नहीं होता। और इनकी ये बात बिल्कुल ठीक है कि जब ये मुश्तरक इबादत होती हैं तो उसमें कब कौन किसकी वजह से किसकी दुआ कबूल हो जाए, ये अल्लाह बेहतर जानता है। बेशक जी भैया, आज की रात की मुनासिबत से कुछ कहना चाहेंगे? जी, आऊज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये बड़ी प्यारी रात है आज की रात, और बड़े प्यारे महीने में, इनकी शोबान के महीने में, शोबान की 15वीं रात है, और आका अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि शोबान शहरी व रमज़ान शहरुल्लाह, कि शोबान मेरा महीना है, रमज़ान अल्लाह तबारक व ताला का महीना है। और आका अलैहिस्सलाम ने हमारी तरबियत की कि रमज़ान के आने से पहले आप तैयार हो जाएं, कि हदीस पाक में हमने पढ़ा कि इस महीना में आका अलैहिस्सलाम ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ रखते थे। साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके लिए तो अल्लाह तबारक व ताला ने सारी कायनात को तख्लीक किया, आपके लिए हर चीज़ को पैदा किया, तो आप क्यों इतनी इबादत करते हैं, आप क्यों रोज़े रखते हैं पूरा महीना शुबान का भी? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह तबारक व ताला ने हर चीज़ को मेरे लिए बनाया, लेकिन मैं इसलिए अल्लाह की इबादत करता हूँ, इस महीना में रोज़े रखता हूँ, ताकि जब मेरे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश हों तो उस वक़्त भी मैं रोज़े से हूँ। तो ये जो रात स्पेसिफिक, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। लोग नवाफिल बताते हैं, ये नवाफिल पढ़ने चाहिए, वो नवाफिल पढ़ने चाहिए। मैं ये कहता हूँ, नवाफिल का अल्लाह तबारक व ताला ने सवाल नहीं करना कि आपने पढ़े हैं कि नहीं पढ़े। मैं ये कहता हूँ कि इस रात में जो आपकी नमाज़ें कज़ा हो गई हैं वो नमाज़ें अदा करें, जिसके सबसे पहले सवाल होगा, और अपनी औलाद की तरबियत करें। ये जो पटाखे वगैरह हम चलाते हैं, बाकी खुराफात में हम मुब्तला हैं,
औलाद की तरबियत करें कि ये महीना जो है ये पटाखे चलाने का नहीं है, ये रात पटाखे चलाने की नहीं है, ये रात अल्लाह की इबादत में होनी चाहिए, बसर होनी चाहिए। जब हमारे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश हों तो हम अल्लाह की बारगाह में झुके हुए हों ताकि अल्लाह तबारक व तआला हम पर रहम फरमाए। क्या खूबसूरत बात कही सर आपने, बिल्कुल बिल्कुल, मतलब 100% हम अपने पहले फ़राइज़ तो पूरे करें और उन फ़राइज़ के साथ साथ ये याद रखें कि इलीगल एक्टिविटीज़, क्योंकि ये फायरवर्क्स और ये सारी चीज़ें कानून के ख़िलाफ़ हैं, फिर भी लोग इधर उधर सेल करते हैं, ऐसी चीज़ें करते हैं। खैर, उन्होंने तो रब ताला को जवाब देना है, लेकिन माँ बाप ज़रा ख़ास एहतियात करें, क्योंकि इन चीज़ों की वजह से एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन भी होती है, और जो लोग अपने घरों में इबादत कर रहे होते हैं वो डिस्टर्ब हो रहे होते हैं। तो प्लीज़ थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल रखें। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो शाबान की फजीलत पे भी बात करेंगे, भैया आपसे भी इंशाल्लाह कलाम सुनेंगे, हम कवाली की तरफ भी जाएंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। हुजूर हक से सलाम आया पयामा शाह खूबा तू जाने जाना, तू शाह खूबा तू जाने जाना, है चेहरा उम्र किताब तेरा, ना बन सकी सकेगा, ना बन सकी है ना बन सकेगा, मिसाल तेरी जवाब तेरा, तू शाह खोबा तू जाने जाना, है चेहरा उम्र बरस की तेरी है, फिर भी ताज़ा शबाब तेरा है, उम्र लाखों बरस की तेरी है, फिर भी ताज़ा शबाब तेरा, तू शाह खूबा तू जाने तेरा उम्र किताब तेरा, खुदा की रहमत ने डाल रखे तुझ पे 70,000 हजार पर्दे, जहां में बन जाते तूर लाखों, जहां में बन जाते तूर लाखों, जो एक भी उठता हिजाब तेरा, न बन सकी है ना बन सकेगा,
मिसाल तेरी जवाब तेरा है तू मिसाल अजीब मिसाल है रोज माशे है तू मिसाल अजीब मिसाल है रोज़ माशेस क्यों ही रासा अरे तुझकी है नात पढ़ता अरे शाह खुदा तू जाने जाना तू शाह खुदा तू जाने जाना है चेहरा उम्र किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स. बहुत ही प्यारे प्यारे लोग आज हमारे साथ हैं. सबसे पहले तो कारी साहब आपको जज़ाकल्ला कहना बनता है. खूबसूरत कलाम आपने पेश किया. हमें ज्वाइन किया है हसीब इरशाद आज़म चिश्ती ने. रनाउन नाथ ख्वाँ हैं. बहुत ही ब्रिलियंट पर्सनैलिटी हैं और एक बहुत ही बड़ी फैमिली से बिलोंग करते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह. फादर एंड ग्रैंड फादर. ये तो खुदा की देन है अल्हम्दुलिल्लाह के ऐसे घराने से नस्बत अता की है अल्लाह ने. फ़ख्र की बात है और बहुत ही प्यारी बात है कि घर के बच्चे और बच्चियां दोनों जी बिल्कुल मर्द औरतें तो दोनों जो हैं इस तरफ रुझान है. बहुत ही खूबसूरत बात है. अच्छा आज की रात इबादत की रात है क्या कहेंगे जी. बेशक ये महीना बहुत बाबरकत महीना है और मतलब यूँ कह लीजिए कि रमज़ान के इस्तकबाल का महीना है और इसमें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसन जो है वो इबादत की तरफ जो है वो हमें तरगीब दिलाई है और यानी इसमें क्योंकि इस खुसूसन इस रात में ये जो शब बारात में जो है वो अल्लाह ताला तमाम अपनी मखलूकात के जो भी फैसले हैं और आगे एक साल पूरा जो उनके नसीब में होता है वो भी लिखा जाता है तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करके और अल्लाह से खैर मांगनी चाहिए इस रात में. तो हमने सोचा कि फजीलत है रात की शुरुआत सुबह से ही कर लें. एक्चुअली व्यूअर्स जुम्मे के का बाबरकत दिन रात को शब बारात हमने सोचा कि एक ऐसा एटमॉस्फेयर मॉर्निंग शो में रखते हैं. व्यूअर्स अल्लाह गुला बाकी सारी दुनियावी चीज़ें तो करते ही रहते हैं लेकिन ये भी दीन दुनिया दोनों साथ लेके चलने हैं. ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है. या तो लोग टोटली दीन की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं या टोटली दुनियावी चीज़ों में स्टक हो जाते हैं. हम कोशिश करते हैं एट मॉर्निंग में चुगन ये बैलेंस में लेके चलें. बिल्कुल ये तो हमारे मियाना रवि का हुक्म दिया गया यही बेस्ट पॉलिसी भी है. बिल्कुल आपके पास मैं कुछ लम्हों बाद वापस आऊँगी. मासूमा ज़ारा और हमारे बहुत ही प्यारे फैसल भाई जो हैं वो किचन में हैं. फैसल भाई आपका तो किचन में आज कोई काम नहीं था. मैंने कहा साथ दे देता हूँ बहनों का. अच्छा ये एक जो एलिमेंट है ना इस पर मैं ज़रूर आपसे बात करना चाहूँगी आज की ही गुफ्तगू में क्योंकि जब ख़वातीन जो हैं घर में व्यूअर्स तैयारियाँ कर रही होती हैं और ज़ाहिर जब इबादत की रात होती है तो उसके लिए ना लोग
घर में मीठा बनाते हैं, कुछ स्पेशल एहतमाम करते हैं खाने पीने का भी, घर वालों के लिए भी और लोगों के घर भी भेजते हैं, तो मर्द हजरात जो है ना वो कुर्सी या सोफे से नहीं उठते। मुझे बड़ा इस चीज़ पे गिला है। अच्छा, मैं ये कहूँगी कि हमारी फैमिली में ये इतनी प्यारी एक ट्रेडिशन है जो कि मेरे मामू हैं वो लेके चल रहे हैं। बस सारे ही माम करते हैं लेकिन वो कुछ ज़्यादा, जैसे मेरी नानो थी ये उनकी रेसिपी है, और मैंने अभी आते आते ना मामू को कॉल की, मैंने कहा मामू हलवा तैयार है, कहते हाँ तैयार है, मैंने कहा फिर रेसिपी मुझे भी ज़रा दोबारा से रिकॉल कर दें, क्योंकि हमें बनाने की आदत ही नहीं रही। मामू खुद बनाते हैं इन द सेंस टू एवरी बेटी ऑफ द खानदान, माशाल्लाह। तो हमारे घर में मुझे पता है कि अच्छा नानो अब नहीं रही, तो आई वॉज वेरी अपसेट कि और नानो नहीं है तो अब शबरात पे कौन और क्या आएगा, तो एक प्यारी सी ट्रे सच के बिल्कुल नानो की तरह ही आ गई, बिकॉज ही इज टेकिंग केयर ऑफ एवरी ट्रेडिशन, तो वो हमें साथ लेके चलते हैं। तो ये है कि डिपेंड करता है कि माएँ क्या सिखा रही हैं वाली बात, तो हमें सिखाना चाहिए कि बराबर हम क्या सिखाने लगे हैं आज, और आज उसके साथ साथ मैं ये गुफ्तगू कंटिन्यू करूंगा। बेसन नहीं नहीं आज है अच्छा जी, आज हम आपको सेंटर में रखेंगे। और बेसन का हलवा है जी, ये खास तौर पे शबरात के हमारी फैमिली का एक ट्रेडिशन है बनाने का। इसमें आपने एक कप बेसन लेना है, डेढ़ कप चीनी लेनी है, एक कप पानी लेना है। जो एक कप पानी और डेढ़ कप चीनी है वो मैंने यहाँ पहले से चढ़ा दी है, साथ थोड़ी सी इलायची डाली ताकि ये एक तार शीरा बन जाए। जब तक बेसन भुनेगा तब तक ये एक तार शीरा बन जाएगा। सो हम आधा कप के करीब घी लेंगे, घेव डालेंगे। मुझे पता है कि ये हैंडल हो जाना है गरम, हाँ। और फिर इस लड़की ने घूम के कहना है कि हाय हाय मेरा हाथ किचन साड़े। में जाती हूँ तो जल ही जाती है। हर बार कुछ ना कुछ हाथ भी जलाया ना एट सम पॉइंट अपना। हाँ जी, अच्छा तो देख रही थी इनके बाजू के ऊपर कितना बड़ा चावल, मैंने कहा ये क्या है। अल्लाह आपको खुश रखे। थोड़ी सी इलायची डाली। थैंक यू फैसल भाई। फैसल भाई आज इलायची से भरपूर है ये आज का हमारा जो बेसन का हलवा। अच्छा, आई हैव नेवर हैड बेसन का हलवा। अच्छा। बड़े लोगों के घर में बनता है लेकिन पर्सनली इसको थोड़ा सा तड़क देंगे, थोड़ा सा ये तड़क काड़ देंगे, ये उर्दू बान है ना हमारे साथ, उर्दू दान जो उर्दू की कर रहे हैं इस वक्त। फैसल भाई बड़े गौर से देख रहे हैं हमें। अच्छा फैसल भाई, जैसे आपने बड़ा बनाना है आपने इसकी भी स्मूदी बना दी। बेसन का हलवा और खीर बहुत अच्छी बनानी आती है। खीर तो मैंने भी खाई, खीर मेरे जैसे इंशाल्लाह कभी खाऊंगा। खीर तो मैंने भी खाई, कभी आपने नहीं खाई होगी इतनी अच्छी। नहीं तो आज आप हमें नहीं बना सकते। आज जैसे मैं मुझे थोड़ा सा लेट पता चला वरना मैं जरूर बना के आप। अच्छा जी, हाँ जी। अब हमने एक कप जैसे बेसन लिया मैंने, क्योंकि ग्लास से नापा था, डेढ़ ग्लास था चीनी, तो मैं एक ग्लास बेसन ले लूँगी। खतरनाक काम है इतना तैयार होके किचन में आना है ना। नहीं, मैं वही सोच रही थी कि इतना तैयार होके हमारी लड़की जो है डाल देती है और उसको किचन में खड़ा करती है। हाँ जी, लेकिन अच्छा एक होना चाहिए कभी कभी। इसको अच्छी तरह से कर लो, इसमें छोटे छोटे से ये दाने होंगे, उसको करके अच्छी तरह से भून लेना है। वो एक तार तो नहीं हो गया हा? ये बड़ा टेक्निकल सा है ये, मुझे ना मतलब दो दो कामों पे मुझे जो लगा दिया ना इस लड़की ने। अच्छा जी, मैं ये वाला लेती हूँ चम्मच। ये एक तार हो गया, ये देखिए। नहीं बस होने वाला है, ऑलमोस्ट डन। जिंदगी में आपने खुद नहीं बनाया और मामू की रेसिपी उठा के ले देख लो, फिर भी देखो आपके प्यार में मैं बनाने लगी। आई होप मामू इस वक्त देख रहे हैं, अल्लाह करे कि मामू देख रहे हो और वो कहे कि आए हाय खुश हो रहे होंगे कि देखो मेरी बेटी मेरा कितना जिक्र कर रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये सोच रहे होंगे कि मेरे हलवे का बेड़ा गर्क कर रही है। हां नहीं नहीं, ये मुझे तो एक तार लग रहा है। हो गया डन है। ये थोड़ा वन तार, यस इट इज। इसको आहिस्ता कर दे, तो बड़ा कुछ साइंटिफिक सी चीज़ है। अच्छा हाँ। बेसन की बात यह है कि अगर प्रॉपरली ना भुना जाए तो उसका जो एक होता है अजीब सा गंदा सा टेस्ट आता है, तो इसलिए इसको हम भूनेंगे अच्छी तरह से। डॉक्टर साहब आपकी इसका एक आसान तरीका बताऊं? जी बताइए। पहले हल्का सा बेसन को ड्राई भून लेना चाहिए, फिर घी डालना चाहिए। ठीक है, सच्ची बताओ कितनी दफा बना चुकी हूँ? तीन दफा तो मैं सही कह रही हूँ ना।
इट्स लाइक सूजी का। मैंने बताया मैं इतनी लकी हूँ, मेरे पास घर बन के आ जाता है। घर के जो मर्द इस वक्त होने वाले देख रहे हैं ना, थोड़ी सी गौर करें इस बात के ऊपर जो हम कह रहे हैं। अच्छा अब इसको हमने क्या करना है? सब्र करना है, थोड़ा सा मजीद सब्र करना है। बस हो गया, ऑलमोस्ट डन। खुशबू आ गई है, खुशबू आ गई है उधर से लग रहा है जी जान। ये इसको थोड़ा सा ब्राउन भी करना है। ये देखो जरा मेरी एक्सपर्टीज के ऊपर शक कर रही है। हो गया डन। अब इसको बहुत एहतियात से, क्योंकि ये एक आवाज़ देगा, छींटे भी उड़ेंगे, प्लीज़ बहुत एहतियात से डालना। तो आप साइड पे हो जाना अगर आप इतनी सारा डाल दो। हाँ डालो डालो, क्योंकि इसको बहुत जल्दी जल्दी व्यूवर्स इसको भूनना बहुत तेज़ है। जैसे ही ये थोड़ा सा खुश्क हो जाएगा, आपका बर्तन छोड़ने लग जाएगा, तो आप इसको पहले से घी लगे हुए ट्रे के अंदर डाल लें। देसी घी लगा हुआ हो ना? अच्छा ये आप वो बना रही हैं कतलियों वाला? जी। अच्छा अच्छा, ये आपको बनाना चाहिए था। मेरे ख्याल से सूजी का हलवा इनसे बनवाते हैं। हाँ बिल्कुल, वो पड़ा है। सूजी का हलवा? नहीं मैं सूजी का नहीं बना। अगली ब्रेक में मैं इनसे सूजी का हलवा बनवाऊंगी, लेकिन उससे पहले हम हसीब भाई के कलाम से वापस आएंगे। हमने कवाली का भी एहतमाम किया है, तो ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तो
शनासा तुम्हें तो हो, उसकी हकीकतों के शनासा सब कुछ तुम्हारे वास्ते पैदा किया गया, सब कुछ तुम्हारे सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह भैया, शुक्रिया। आपके और आपके पूरे ख़ानदान को रब ताला ने बहुत नवाजा है, खुसूसी करम है, खुसूसी मेहरबानी है। दादाजी ने कहा था कि आज़म वो इंतखाब मशीयत हूँ मैं जिसे नाते रसूल के लिए पैदा किया गया। क्या बात, क्या बात, सुभान अल्लाह। वो इंतखाब, और फिर इंतखाब के बारे में वो कहते हैं कि अपनी मदहा की खातिर चुन लिया आज़म को, अपनी मदहा की खातिर चुन लिया आज़म को, किस कदर करीमाना है ये इंतखाब उनका। लेकिन हसीब भाई, ये एक सोचने की बात है कि बहुत से हमारे जो बहुत रिनाउन नातखा हैं, कारी साहब आपका भी इस पे मैं फीडबैक ज़रूर लेना चाहूँगी, उनकी जो अगली जनरेशन होती है ना, उसका नहीं इस तरफ इतना रुझान होता, और उससे जो अगली जनरेशन होती है वो तो बिल्कुल ही छोड़ देती है। बड़ा अफसोस होता है कि अब अल्लाह ताला ने इतना जब कर्म किया है, क्या कहेंगे आप कारी साहब? असल में ना ये बात है, फिर जब पहले भी बात कर रहा था मैं कि ये तरबियत वाली बात होती है, शुरू से क़िबला आज़म चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी औलाद की तरबियत की है, तो आगे उन्होंने भी अपनी औलाद में ये ट्रांसफ़र किया है। ये चीज़ की कमी है जो हम सही तरीके से अपने फ़र्द मनसबी को अदा नहीं कर रहे, कि जो पढ़ने वाले हैं, ऐसे उस्ताद लोग हैं, अपने बच्चों में तो वो ट्रांसफ़र कर देते हैं, लेकिन आगे वाली जो जनरेशन है वो आगे मुंतकिल नहीं कर पा रही। और ये यानी कुछ एक रूहानी फैज़ भी होता है, तब आप अगर एक आपकी कनेक्शन होती है बड़ी, एक रूहानी कनेक्शन के ज़रिए ये मुंतकिल भी होता है। ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि अगर आपके बड़े जो हैं वो बुज़ुर्ग जो हैं वो किसी ऐसे मकाम पर फ़ायज़ अल्लाह ने किया हो उनको, तो फिर उनकी नज़र ही काफ़ी होती है आगे मुंतकिल करने में। बिल्कुल। और जब हम ग्रेट लोगों की बात करते हैं तो द लेट बदर मियां दाद, शेर मियां दाद, और आज उनके बहुत ही प्यारे भाई हमारे साथ हैं और उनकी कवाल पार्टी। तो ब्रेक के बाद Thank you.
कमली वाले दा डेरा है, कमली वाला नबी, कमली वाला नबी, हक दा प्यारा नबी, दिली हक दा पयामा गया, वाला नबी हक दा प्यारा नबी, बड़के मतली हक दा पयामा गया, कमली वाला नबी हक दा प्यारा नबी, बड़के मतली हक दा पयामा गया, कमली वाला नबी हक दा प्यारा नबी, बड़के मतली हक दा पयामा गया, कमली कमली वाला नबी, मेरा प्यारा नबी, कमली वाला नबी, तेरे नूरी मुख दी लाट अगे, तेरे नूरी मुख दी लाट अगे, चंद सूरत पानी भर दाए, मेरा प्यारा नबी, कमली वाला नबी, मेरा प्यारा नबी, कमली वाला नबी, मेरा प्यारा नबी, कमली वाला सोने नू मिट्टी चिटा लिए ते, मिट्टी नाल सोने कदी तुलदी नहीं, खूबसूरती जग दी कठी कर लो, खूबसूरती जग दी कठी कर लो, नबी पाक दी जुती दे मुल दी नहीं, मेरा प्यारा नबी कमली वाला नबी, मेरा प्यारा नबी कमली वाला नबी, मेरा प्यारा नबी कमली वाला नबी, तेरे मुकद्दर ते करदा जहां, तेरे मुकद्दर ते करदा जहां, तेरी कुल्ली च
हक दा इमाम आ गया रश्क तेरे मुकद्दर ते कर दा जा तेरी कुल्ली च हक दा इमाम आ गया रश्क तेरे मुकद्दर ते कर दा जा तेरी कुल्ली च इमाम आ गया अर्श ते फर्श ते ओंदी महफिल सजी काबा को सांभी ना जावे खुशी रबे काबा तो सांभी ना जावे खुशी अबे पढ़दा दरू तो सलाम आ गया रबे काबा तो सांभी ना जावे खुशी अबे पढ़दा दरू तो सलाम आ गया रबे काबा तो सांभी ना जावे खुशी अबे पढ़दा दरू तो सलाम आ गया रबे काबा तो मेरा भी नाम आ गया सरकारे मोहम्मद दा रब दी कसम नाद खाना च मेरा भी नाम आ गया सरकारे मोहम्मद दा रब दी कसम नाद खाना च मेरा भी नाम आ गया खाना च मेरा भी नाम आ गया सरकारे मोहम्मद दा रब दी कसम नाद खाना च मेरा भी नाम आ गया कमली वाला नबी हक दा प्यारा नबी बन के उम्मत ली हक दा पैगाम आ गया कमली वाला नबी हक दा प्यारा नबी बन के उम्मत ली हक वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स. अब मैं आपसे बात करना चाहूँगी एक ऐसी चीज़ की जिसकी रमज़ानुल मुबारक में तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और वो है वॉशिंग मशीन. आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि हम लोग खाने बना रहे होते हैं, हमारी इतनी एक्टिविटीज़ होती हैं कि नॉर्मल से डबल कपड़े जो हैं वो गंदे हो जाते हैं या मैले हो जाते हैं. और बच्चों की रोज़ा कुशाई होती है, वो भी खाते हुए जिस तरीके से आपको पता है कपड़े वगैरह मैले हो जाते हैं. तो उसका एक बहुत ही अमेजिंग सोल्यूशन है रॉयल की वॉशिंग मशीन. अब रॉयल वॉशिंग मशीन RWM8012T ये एक अमेजिंग वॉशिंग मशीन है. इसके कुछ पॉइंटर्स भी मैंने आपके साथ जैसे कि अभी शेयर किए ऑन स्क्रीन. सिंक लिड है, जेट स्ट्रीम, वाटरफॉल, बड़ा इसका पल्सेटर है और एनर्जी सेवर है, मतलब बिजली भी कम इस्तेमाल करता है. डबल प्लास्टिक बॉडी है रॉयल की. ये जो सबसे अमेजिंग पॉइंट है जो मैं रेज करना चाहूँगी बार बार कि 6+1 ईयर्स की वारंटी. ज़्यादातर वॉशिंग मशीन्स में आपको वारंटी इस लेवल की नहीं मिलती, मशीन ख़राब हो जाती है और इंसान परेशान होता रहता है. स्मार्ट क्लीन टेक्नोलॉजी है और ड्यूरेबल मोटर है, और अगर कोई खुदा ना खास्ता इशू हो भी जाए तो
रॉयल की ये कमिटमेंट है कि घर आके आपकी मशीन जो है वो ठीक की जाएगी, ऑब्वियसली वारंटी के अंदर अगर उसका टाइम पड़ता है तो। ये तो मिनिमम टाइम फ्रेम है जिसका वारंटी दे रहे हैं, उसके अलावा आपकी मशीन जो है वो लॉन्ग लास्टिंग होगी। एक और इशू जो अक्सर वॉशिंग मशीन्स में होता है वो है जंग का इशू, कि जंग लग जाता है, उसकी जो बॉडी है वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि रॉयल वॉशिंग मशीन जो है उसकी बड़ी सॉलिड प्लास्टिक की बॉडी है, तो उसका फ़ायदा ये होता है कि उसमें जंग लगने का इशू नहीं होता, यानी कि आपके कपड़े डैमेज नहीं होते। सो आपके कपड़े बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो जाते हैं, बहुत नीट एंड क्लीन हो जाते हैं और कपड़ों को कोई डैमेज नहीं होता। कुछ मशीनों में ऐसा होता है कि रगड़ रगड़ के कपड़े, क्योंकि आपके धुल रहे होते हैं तो आपके कपड़े जो हैं फैब्रिक तबाह हो जाता है। 6+1 ईयर्स वारंटी, स्मार्ट क्लीन टेक्नोलॉजी, ड्यूरेबल मोटर, एनर्जी सेवर, लार्ज पल्सेटर, डबल प्लास्टिक बॉडी, मतलब डबल उसको प्रोटेक्शन दी गई है, शॉक प्रूफ भी है, सिंक लिड है, इसकी जेट स्ट्रीम है और वाटरफॉल है। ये वॉशिंग मशीन स्पेशली हमारी जो पाकिस्तानी आवाम है उनके लिए क्रिएट की गई है, और इस वॉशिंग मशीन के लिए फुल पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है। इट इज़ वेरी वेरी ईजी टू यूज़, सिंपल, अनकॉम्प्लिकेटेड, लॉन्ग लास्टिंग और बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे। आप भी ज़रूर रॉयल वॉशिंग मशीन ऑर्डर कीजिएगा। बड़ा सिंपल तरीका है, www.royalfans.com पे ऑर्डर करें और आपके घर पे आपको डिलीवरी मिलेगी और आपको एक्सप्लेन भी किया जाएगा आपने कैसे यूज़ करना है। हम रॉयल की वॉशिंग मशीन रेकमेंड करते हैं, आप भी ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। आइए अब किचन की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि हमें आपको टेंशन ही नहीं है, कपड़े अगर गंदे हो भी जाते हैं तो हम रॉयल की वॉशिंग मशीन में साफ़ कर देंगे। जी हाँ मासूमा जी, कहाँ तक पहुँचा है आपका बेसन का हलवा? बेसन का हलवा तैयार है और अब मैदे का हलवा फैसल भाई। अच्छा, आपने दोनों तरीके का बनाया है, एक अगर आपने बोल में सर्व करना है और एक अगर आपने कतलियाँ बनानी है। बिल्कुल, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अब मैदे का हलवा आइए, फैसल भाई हमें करेंगे आज काम, आप करेंगे और हम सीखूंगा कैसे बनाएं और मैं हंसूंगी साइड पे। हाँ अच्छा, ये कितना डालना है? ये 1 कप घी पूरा डाल दूं? जी पूरा डाल दीजिए। ठीक हो गया। 2 कप मैदा, घी में थोड़ी सी सब्ज़ी इलायची डाल दीजिए। 2 कप मैदा, मैदा मैदा अब इससे नापने में ज़्यादा बेहतर है क्योंकि हमने पानी इससे नापा। ठीक है, ठीक है। हाँ जी, तो हमने अब 2 कप मैदा डालना है। पहले ज़रा गर्म हो जाए या? जी अच्छा, ये बहुत जल्दी बनता है, इसको सूजी जितना टाइम नहीं लगता, तो इसमें हर चीज़ बड़ी क्विकली होती है, इसीलिए हम इनसे ये वाला बनवा रहे हैं और सूजी का नहीं बनवा रहे। 2 कप डालना है हमने? जी 2 कप डालना है। अच्छा फैसल भाई, इसको जल्दी जल्दी करते रहिएगा और ये हल्की आंच पे बनता है क्योंकि अच्छा। मैदा ये तो डॉक्टर साहब ऐसे स्टार्च टाइप का हो जाएगा है? नहीं, ये बिल्कुल सूजी की तरह, सूजी की तरह होगा। अच्छा, ये बहुत हल्की आँच पे जोर से करें ना जी। भून नहीं लिया, अभी भून रहा है, अभी भूनेगा। छोड़ दे फैसल भाई, छोड़ दे, मैं ही करती हूँ। कहते भून लिया फैसल भाई, अगर इस तरह भून जाती चीज़ें तो खवातीन जो है वो इसको तेज आंच पे नहीं करते। इसका ख्याल ये रखना है कि ये तेज आंच पे ना हो। अच्छा, अब इसको हमने बेसिकली भूनते रहना है, रहना है तब तक इसकी वो जो कच्ची वाली स्मेल है वो निकल जाए। मेरे ख्याल से हलवों के पास बात ये है कि इनको भूनना पड़ता है। जी बिल्कुल। अच्छा, सूजी का हलवा तेज आंच पे भूना जाता है। अच्छा। मैदे का हलवा तेज आंच पे नहीं भूना जाता, वरना ये स्टार्च की तरह हो जाएगा। ठीक है। ये हल्की आंच पे भूना जाएगा और थोड़ी देर के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, अगर आप इसमें फैसल भाई थोड़ा सा मुझे पानी दे दें, जब ये भून जाएगा प्रॉपर तो इसमें पानी डालने से, छींटा डालने से आवाज़ आएगी, ये इसकी निशानी है तैयार। और ये बेसन का हलवा ये सब तो खाए हुए, मैदे का हलवा मैं पहली दफ़ा ही टेस्ट करूँगा, है ना? ऐसे ही आपने पहली दफ़ा और जुगन इस वक्त इसलिए हंस रही कि उसको यकीन है कि कहीं ख़राब ना हो जाए। अच्छा, मामू को कुछ 4 फोन गए हैं, मैं आप लोगों को जरा ऑर्डर बता दूं। इनके मामू जिन एक्चुअली ये नानों की रेसिपी थी, नानों से आगे मामू पे मुंतकिल की गई। मामू को कुछ 10 फोन गए हैं कि मामू फलां हो गया, मामू अब बताएं क्या करना है। फिर मामू का भी फोन आया कि तुमने ऑनर ये बताया, ये नहीं बताना था। यही तो फैमिली की प्यारी बात, प्यारी है, मीठी बात है, मीठी बात है, बहुत मीठी बात ये है। आपको ना वेस्टर्न वर्ल्ड में नहीं मिलता व्यूअर्स, इसीलिए तो रमजानुल मुबारक का जो मजा है पाकिस्तान, मुझे अक्सर लोग कहते हैं तुम रमजान ट्रांसमिशन कभी नहीं छोड़ती और कोई ट्रांसमिशन करो या ना करो। पता है क्यों व्यूअर्स? जब मैं कैनेडा में थी ना, मैंने बहुत ज्यादा रमजान, ईद, कुछ भी हो जाए, रमज़ान है, कोई आपका स्पेशल ओकेजन है, कोई भी चीज़ है, वहाँ पे आपको सेलिब्रेट करने का मौका नहीं मिलता।
क्योंकि वहाँ पे बड़ी बिजी लाइफ है, वहाँ पे क्रिसमस की छुट्टियाँ होती हैं और इस तरह के जो होते हैं ना वो उनकी हॉलीडेज हैं। ईद हो तो ईद के दिन पहले आप जॉब पे जाते हैं और जॉब के बाद आके फिर शायद अपनों के साथ थोड़ा सा अपने वक्त गुजार। मेरी फैमिली मेरे बच्चे भाई के घर आए ना तो हम लोगों ने बाकायदा वहाँ, तब 9 रबीउल अव्वल की ईद थी कि मुहर्रम के बाद ईद मनाते, तो उसके अंदर हमने बकायदा ईद का समा पैदा किया ताकि उन बच्चों को पता लग सके कि ईद है क्या, क्योंकि वो ऐसी जगह पर पापा नुगिनी रहते थे तो वहाँ पे। अब ये देखो हल्का हल्का सा ये रंग बदलने लग गया, ये थोड़ा सा देर और इसको लगेगी, इसको जितना फैला दें ताकि ये जल्दी हो जाए। इसका सिर्फ टाइम भुनाई में लगता है, इसका शीरा तैयार नहीं होता, जिस तरह सूजी का हलवा का शीरा तैयार होता है इसका वो नहीं होता। चीनी डायरेक्ट, इसमें चीनी डायरेक्ट और फौरन पानी डलता है तो वो उस तरह घुली जाती है ना जल्दी से। अच्छा, सो मैं जो बात कर रही थी कि वाई, तो फिर जब मैं यहाँ पे पाकिस्तान वापस आई और जब पहली दफ़ा रमज़ान की ट्रांसमिशन की तो मुझे ऐसे लगा कि जो इतने सालों से मैं मिस कर रही थी चीज़, यू नो 7-8 ईयर्स आप मिस करो रमज़ान को, ईद को, इन मौक़ों को, तो आपकी खुशी डबल से ट्रिपल हो जाती है। और जो आपको सीखने का मौका मिलता है व्यूअर्स, मुझे लोग कहते हैं ना नॉर्मली डे टू डे आपके सर पर दुपट्टा नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, तो ऑब्वियसली जब नमाज़ पढ़ता है तो हर इंसान सर पर दुपट्टा लेता है, तो जब इबादत का महीना आता है और जब आपने कॉन्स्टेंटली जो है बात करनी है दीन की और दीनी अमूर पे और माशाल्लाह नाते रसूल महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सुनते हैं, हम हमदे बारी ताला सुनते हैं, तो इन सब मौक़ों पर फिर आपको ऑब्वियसली एहतराम और रिस्पेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड व्यूअर्स, मैंने कभी भी ये बात नहीं क्लेम की और मैं आज भी ये बात कह रही हूँ कि मैंने ज़िंदगी में कभी ये नहीं क्लेम किया कि मुझे कोई बहुत ज़्यादा नॉलेज है या मैं वो वाली होस्ट हूँ जो आपको सिखा सकती है। मैं आपके साथ एज अ स्टूडेंट सीखती हूँ। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आएंगे, इसमें सिर्फ ये बता दें कि हमने जल्दी डालना क्या है। इसके बाद हमने चीनी डालनी है और पानी डालना है इकट्ठा और फौरन भूनना है इसको, इसमें देर नहीं करनी। अभी हम इसलिए नहीं डाल सकते वरना ये स्टार्ची हो जाएगा। अभी आप देखो रंग बदल रहा है तो खिलता जा रहा है, अलग अलग होता जा रहा है, ठीक है, ये बिल्कुल पाउडरी फॉर्म सा हो जाएगा। तो फिर फौरन चीनी डाल के 2 कप चीनी 2 कप पानी इसमें सब चीज़ें हम वजन डालेंगे और मिक्स करके और फौरन मिक्स करके और इसकी ये प्रॉपर हलवा बनता है। इसकी कतलियाँ नहीं बनाई नहीं इसकी कतलियाँ नहीं बनाई जाती, देखने में पहचाना नहीं जाता कि ये सूजी का हलवा है या मैदे का हलवा है। अमेजिंग। अब हम ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपको विजुअल तो नज़र आएगा ही, लेकिन हम अपने शो को क्लोज करेंगे कवाली पे और इस रिक्वेस्ट से कि प्लीज़ हमें अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल कीजिएगा आज के दिन और स्पेशली आज की रात। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स, क्योंकि अब हम अपने शो के बिल्कुल क्लोजिंग की तरफ आ गए हैं तो सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। मासूमा थैंक यू आपका और फैसल भाई का आज आने का, आज इट वॉज़ मोर लाइक फैमिली का मिल के साथ में शो करना। और अल्लाह ताला आज जो हम ने कलाम पढ़े हैं और जो अपनी तरफ से एक नजराना पेश किया है अल्लाह ताला उसे कबूल करे और हम सब की जायज़ ख्वाहिशात रब ताला कबूल करे और हमसे जो गलतियाँ कोताहियाँ हुए हैं उन्हें माफ़ कर दे। और जब हम ये तवक्को अपने रब से रखते हैं कि वो हमें माफ़ कर दे, ये तवक्को क्या, ये उम्मीद रखते हैं और इस गारंटी के साथ जानते हैं कि हमारा रब हमें माफ़ कर देगा, तो जो बात मासूमा ने बिल्कुल शुरू में कही और फैसल भाई ने बिल्कुल शुरू में कही, माफ़ कर दे, दरगुजर कर दें, जो मसले फड्डे स्यापे चल रहे हैं छोड़ दें, इतनी सी ज़िंदगी है, गारंटी सिर्फ एक चीज़ की है कि एक दिन इस दुनिया से रुखसत होना है। बेशक। तो ये ना हो कि किसी नाराज़गी किसी गिले शिकवे में हम इस दुनिया से चले जाएं किसी की दिलासाई करके। आज सबको फ़ोन करके माफ़ी मांग लें, जाके मिलें माँ बाप से, खुदा नखास्ता या भाई बहन से किसी का गिला शिकवा जाए और पैरों में बैठ जाएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये झूठी अना जो है जिस दिन हम अपनी ज़िंदगी से निकाल देंगे सबकी ज़िंदगी खुशगवार हो जाएगी। इस नोट पे हमारे सब मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, हसीब इरशाद आज़म चिश्ती, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, ज़िंदगी दे, सेहत दे, कारी मोहम्मद अमीन नक्शबंदी साहब ब्लेस यू सर, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, और हमारे बहुत ही प्यारे भाई जो हैं फैज़ मियां दाद खान कवाल और उनके जो साथ
कमाल पार्टी, उन सब का शुक्रिया भी। और सर आपसे ही हम क्लोज करेंगे। हरम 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 तू अमीरे हरम, मैं फकीरे अजम। तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब। तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब। तफ़सीर तेरी